Hello everyone, how are you? I hope you all are fine. आज हम लोग नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओपन स्कूलिंग का सेकेंडरी कोर्स पेंटिंग बुक वन का लेसन नंबर टू हिस्ट्री एंड एप्रिसिएशन ऑफ आर्ट फ्रॉम 7 AD टू 12 AD पढ़ने जा रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। Hello dear students, today we are going to start chapter 2, History and Appreciation of Art from 7th AD to 12th AD. तो हम लोग इस chapter में art के इतिहास और उसकी प्रशंसा के बारे में पढ़ेंगे, जो कि 7th AD से लेकर 12th AD तक का है. So let's begin to study this chapter. The post-Gupta period in India is known for the progress in temple architecture and sculpture. Major dynasties like Pallavas, Cholas, Hoysalas in the south and Palas, Senas and Gangas in the east patronized this progress. In the south, in Mahabalipuram or Mamallapuram, we see the Panch Rathas and the Mandapa structures. While Pallavas and their rivals, Western Chalukyas are remembered for their sculptural activities, Cholas and Hoysalas would be always remembered for their temple projects. Chola artists excelled in the techniques of bronze casting and intricate metal sculptures with delicate and rhythmic body movements. But at the same time, Chola period has also given us some of the most important temples of southern India, like the Ganga Konda Cholapuram temple, Brihadeshwar temple and others. These temples are important for their simplicity, monumentality and majestic quality. Next in importance was Hoysala art. Hoysala style was a mix of intricate design and detailed study. During the rule of the Hoysala kings, many important temple projects were given shape. Specialty of the Hoysala period temples are the presence of temple sculptures as part of the architecture. They form an important part of the architecture. In the eastern part of the country, some of the temple projects were taken up by the Ganga rulers like the Mukteshwar temple, Lingraja temple and Rajrani temple in Orisha. Some of the most important Indian temples of Kanchipuram, Chennai, Bhubaneswar, Bankura, Belur, and Halebid were built during this time. Artists by this time had become more and more proficient in carving and other techniques. Hence, this particular time is very important to understand the development of the Indian art and architecture. The post-Gupta period tha, usme Bharat ko kya jana jata tha? कि उसमें उन्होंने अपने मंदिर के वास्तुकला और मूर्तियों के लेकर के बहुत ज्यादा प्रोग्रेस कर लिया था, उनमें उन्होंने उन्नति कर लिया था. मुख्य वंशज जैसे कि पल्लव हो गया, चोला या फिर जो होयसाला थे साउथ में, और पालास सेनास और जो गंगास थे वो ईस्ट में, उन्होंने बहुत ही ज्यादा संरक्षण किया था अपने मूर्तियों का और उसमें उन्होंने बहुत ही ज्यादा उन्नति किया था. साउथ में जो महाबलीपुरम या फिर जो ममालपुरम है, उसमें हम लोग देखते हैं कि हम लोग को अलग अलग स्ट्रक्चर देखने के लिए मिलता है मूर्तियों का, जैसे कि पंचरथ का या फिर मंडप का. जबकि जो पल्लव थे और जो उनके प्रतिद्वंदी थे, राइवल्स थे, वेस्टर्न चालुक्यांस में, उन्हें कैसे हम लोग याद करते हैं? उनके अपने कल्चरल एक्टिविटीज के लिए उन्हें हम लोग याद करते हैं. जो चोलास या जो होसालास थे, उन्हें हम लोग याद करते हैं उनके टेम्पल प्रोजेक्ट्स के लिए, उन्होंने किस तरह से मंदिर का निर्माण करवाया था. जो चोला के आर्टिस्ट थे, उन्होंने अपना बहुत ही ज्यादा उत्कृष्ट प्रदर्शन किया था ब्रोंज कास्टिंग करने में, कि उन्होंने किस तरह से ब्रोंज कास्टिंग करके एक बहुत ही सुंदर और जटिल तरीके से मेटल के स्कल्पचर्स को बनाया था. वो बहुत ही ज्यादा नाजुक था, साथ में उसका जो बॉडी मूवमेंट था वो रिथमिक था. लेकिन उसी समय जो चोला का काल था, चोला पीरियड था, उसमें क्या था कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टेम्पल्स, जैसे कि साउदर्न इंडिया का गंगा कोंडा चोलापुरम मंदिर हो गया, फिर जो बृहदेश्वर मंदिर है, या फिर दूसरा बहुत ही ज्यादा अपने बारीकी से बनाए गए वास्तुकला से हम लोग उसको जानते हैं. उसके बाद जो ये जो मंदिर है बहुत ही ज्यादा इम्पोर्टेंट था और बहुत ही ज्यादा यूनिक था. क्यों? क्योंकि वो बहुत ज्यादा सिंपल था. मॉन्यूमेंटलिटी,
उसमें जो मॉन्यूमेंटलिटी था, उसका जो नाजुकता से बना हुआ था मंदिर, वो बहुत ही ज्यादा सिंपल एक तो था ही, उसके बाद जो उसका बनाने का तरीका था वो भी सबसे अलग था। उसके बाद तो हम लोग देखते हैं कि उसका जो क्वालिटी था बनाने का वो भी बहुत ही ज्यादा आलीशान था। इसके बाद हम लोग किसको इंपॉर्टेंस देते हैं, होयसाला के आर्ट को। होयसाला स्टाइल क्या था, इसमें हम लोग क्या देखते हैं कि जो डिजाइन था बहुत ही इंट्रिकेट करके बनाया गया था, और इसके जो स्टडी किए गए थे स्कल्पचर्स के बहुत ही ज्यादा डिटेल स्टडी थी, उसमें बारीकी से हर एक चीज को दिखाया गया था उसके आर्किटेक्चर में। इसी समय जो होयसाला के राजा थे उन्होंने बहुत ही ज्यादा इम्पॉर्टेंट काम किया था टेम्पल प्रोजेक्ट्स के ऊपर, उसमें उन्होंने बहुत ही अलग शेप दिया था। स्पेशलिटी उनका जो होयसाला पीरियड का था टेम्पल में, उन्होंने दिखाया कि किस तरह से जो वास्तुकला या फिर जो मंदिर की जो मूर्तियां है वो बनाई जाती है, किस बारीकी के साथ उन्होंने आर्किटेक्चर को इम्पोर्टेंट पार्ट को बनाया। ईस्टर्न पार्ट जो कंट्री का था उसमें हम लोग बहुत से अलग अलग टेम्पल प्रोजेक्ट्स को देखते हैं जो कि गंगा रूलर्स के द्वारा ले लिए गए थे, जैसे कि मुक्तेश्वर मंदिर हो गया, फिर लिंग राजा मंदिर हो गया, राजरानी मंदिर हो गया। ये सारे कहाँ पे है, उड़ीसा में है। इसमें से जो मुख्य भारतीय मंदिर है जैसे कि कांचीपुरम, चेन्नई, भुवनेश्वर, बांकुरा, बेलूर और हलेबीड, वो भी गंगा रूलर्स के समय ही बनाए गए थे। और जो आर्टिस्ट थे वो बहुत ज्यादा इस टाइम अपने कला में निपुण हो चुके थे, प्रवीण हो चुके थे, कि वो उन्होंने बहुत ही अच्छे से मंदिर की मूर्तियों को नक्काशी की थी। और ये जो पार्टिकुलर टाइम था वो हम लोग जानेंगे किस नाम से, कि इसने अपने टाइम में बहुत ही ज्यादा इंडियन आर्ट और आर्किटेक्चर को बढ़ावा देने के साथ उसमें डेवलपमेंट किया। सो लेट्स बिगिन न्यू टॉपिक, बिफोर बिगिनिंग द टॉपिक लेट्स सी द फिगर। हियर इज द फिगर ऑफ अर्जुनास पिनांस और गंगा अवतरण। यहाँ पे जो फिगर है वो या तो अर्जुन के तपस्या से जुड़ा, या फिर ये जो फिगर है वो गंगा अवतरण से जुड़ा हुआ है। सो लेट्स स्टार्ट टू स्टडी न्यू टॉपिक विच इज अर्जुनास पिनांस और गंगा अवतरण। टाइटल अर्जुनास पिनांस और गंगा अवतरण, मीडियम स्टोन, इसे स्टोन पे बनाया गया है। डेट है पल्लव पीरियड 7th सेंचुरी AD। फाइंडिंग साइट, इसे कहाँ पे खोजा गया है, मल्लपुरम चेन्नई। इस स्कल्पचर का साइज कितना है, 91 फीट x 152 फीट अप्रॉक्स, और इसके आर्टिस्ट अननोन है। जनरल डिस्क्रिप्शन अबाउट अर्जुनास पिनांस। द मॉन्यूमेंट्स ऑफ द पलवास कंसिस्ट्स ऑफ केव टेम्पल्स एंड स्ट्रक्चरल टेम्पल्स प्लस अ फ्यू मोनोलिथिक स्ट्रक्चर्स। वन ऑफ द मोस्ट इम्पोर्टेंट स्कल्पचर वर्क्स ऑफ दिस पीरियड इज फ्रॉम मल्लपुरम। The relief is on two huge boulders. This sculpture is uneven but very distinct and spontaneous in representation. There is a flow in the whole composition. There is a crowd of life, size, human and animal figures. They include gods, demigods and sages, all in the flying position. There is a cleft in between the two boulders. All the figures are shown facing the cleft. Though there are lots of movements and energy on the upper part of the relief, in the lower part of the composition, like life shown almost calms down. The ascetic figures in the crowd that composition have been shown in mediating posture. The name of the relief, according to some scholars, in Ganga Avatarna, where Shiva has been shown receiving the flow of Gangas in his hair. To the right of the cleft, a four-armed figure larger than all the rest can be identified as Shiva by the trident over his shoulders and his group of followers. Other theme that it should be known as Arjuna's Pinnace, because a male figure which they think is Arjuna has been shown at one end in the posture of meditation. This is a distinctly Pallava period work. There is enormous speed and monumentality in the sculptures. The animal figures and their characterization show the close observation of the artist. For example, the sleeping baby elephant, the monkey figures, the deer scratching its nose all show their acute study of the natural world. The figures have softness in the treatment and roundness. This has been regarded for ages as one of the masterpieces of the Indian sculptures from the southern part of the country. जो पल्लव पीरियड में जो मॉन्यूमेंट्स थे उसमें हम लोग देखेंगे गुफा में किस तरह से मंदिर बनाए गए थे।
जो स्ट्रक्चरल टेम्पल्स थे उनको किस तरह से अखंड रूप में बनाया गया था। इसका जो एक इम्पोर्टेंट पार्ट है स्कल्पचर वर्क का वो क्या है, ममालपुरम। ये जो स्कल्पचर है वो ममालपुरम चेन्नई से है। इसमें दो बड़े बड़े बोल्डर्स लगा है, विशाल शिलाखंड है, और ये जो स्कल्पचर है वो समतल भूमि पे नहीं बना है बल्कि ये असमतल है, मीन्स उबड़ खाबड़ जगह पे बना हुआ है पहली बार, लेकिन फिर भी ये सबसे अलग है। और साथ ही इसका जो रिप्रेजेंटेशन वो भी स्पॉन्टेनियस है, और इसके कंपोजिशन भी एक फ्लो में है। इस स्कल्पचर में क्या दिखाया गया है, ह्यूमन के लाइफ का क्राउड दिखाया गया है और एनिमल्स के फिगर्स को दिखाया गया है। इसमें देवी देवताओं के साथ तपस्वी भी है जो सभी किस पोजीशन में, फ्लाइंग पोजीशन में है, और जो दोनों अखंड शिला है उसके बीच में क्लेफ्ट, और जितने भी फिगर्स है वो क्लेफ्ट की साइड में फेस किए हुए हैं। वहां पे बहुत सारे मूवमेंट्स और एनर्जी का फ्लो हो रहा है इस स्कल्पचर में, और लोअर पार्ट में लाइफ का कंपोजिशन शो किया जा रहा है जो कि बहुत ही शांति की मुद्रा में है। ये जो फिगर है असिस्टिक फिगर वो दिखा रहा है कि जो भीड़ है वो जितने भी भीड़ वो किस पोजीशन में है, ध्यान के मुद्रा में है। और हम लोग देखेंगे कि कुछ विद्वानों के मतानुसार कि जो गंगा अवतरणा का जो स्कल्पचर उसमें जो शिव जी है वो क्या दिख रहे हैं कि अपने जटाओं में वो गंगा के लहरों को अपने बालों में समेट रहे हैं। और उसी स्कल्पचर के राइट साइड में जो क्लेफ्ट है उसमें हम लोग देखेंगे बड़ा सा मूर्ति है, उसकी चार भुजाएं हैं, और उसे हम लोग किस नाम से जानेंगे, शिवा के नाम से। शिवा के नाम से जानेंगे क्यों, क्योंकि उसमें एक पहचान है कि उनके पास एक ट्रिडेंट है, त्रिशूल है, जो उनके कंधे के पास है, और उनके बहुत सारे जो ग्रुप ऑफ फॉलोअर्स है उनको घेरे हुए है। और दूसरे लोग सोचते है कि ये जो पोस्चर है वो अर्जुन का है जो कि तपस्या में लीन है, क्योंकि एक मेल फिगर है, और लोग ऐसा मानते हैं कि जो अर्जुन है ये उन्हीं का फिगर है, लेकिन जो अर्जुन का फिगर है वो किस साइड में दिया गया है, पोस्चर के राइट पोस्चर के एंड में दिया गया है, वो भी वो ध्यान की मुद्रा में लगे हुए हैं। और ये जो पल्लव पीरियड का जो वर्क है बहुत ही ज्यादा यूनिक है, डिस्टिंक्ट है। इसमें जो एनर्मस स्पीड के साथ इस स्कल्पचर को मोन्यूमेंटलिटी बनाया गया है, इसमें एनिमल्स के फिगर्स और उनकी कैटेगराइजेशन को शो किया गया है, और ये जो आर्टिस्ट है उनके कैरेक्टराइजेशन को क्या किया है, बहुत ही नजदीक से ऑब्जर्व किया है। एग्जाम्पल के लिए जैसे कि इस फिगर में, इस स्कल्पचर में एक बेबी एलिफेंट है जो कि सो रहा है, मंकी का फिगर शो किया गया है, जो डियर है वो अपने नोज को ये स्क्रैच कर रहा है। ये जितने भी स्टडी है वो नेचुरल स्टडी है वर्ल्ड के, और ये हम लोग को क्या दिखाते हैं कि जो आर्टिस्ट है वो बहुत ही ज्यादा नेचर से जुड़े हुए थे, तभी तो वो इतना सुंदर मूर्ति बना पाए। और ये जो फिगर्स है वो अपने अंदर एक सॉफ्टनेस लिए हुआ ट्रीटमेंट इसका जो है, और जो राउंडनेस है बहुत ही यूनिक तरीके से है। इसमें हम लोग रिगार्ड करेंगे कि जितने भी एज थे इस पीरियड में, जितने भी स्कल्पचर्स या आर्किटेक्चर है वो मास्टरपीस है इंडियन स्कल्पचर्स के, कंट्री के साउदर्न पार्ट में। वेल, चैप्टर अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक कवर अप होगा। तब तक के लिए इस चैप्टर का इंटेस्ट क्वेश्चन 2.1 बनाने का प्रयास करें। That's all for today. Thank you, everyone.